ओ इस ट्रेन ने तो हॉर्न दे दिया, मतलब ये ट्रेन चलने वाली है। मैं एक काम करता हूँ, इस पटरी पे सिक्का रख देता हूँ, फिर देखूंगा क्या ये ट्रेन सिक्के को कुचल देगी या फिर ट्रेन ही पलट जाएगी। ट्राई करके देख लेता हूँ। ये रख दिया। ओए साले ये क्या कर रहा है? अरे सर कुछ नहीं, मैं तो एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। मैंने इस सिक्के को पटरी पे रख दिया, अब मुझे ये देखना है कि ये ट्रेन इस सिक्के को कुचल देगी। साले तेरा तो एक्सपेरिमेंट हो गया। अगर इस सिक्के की वजह से ट्रेन में कोई हादसा हो गया तो उसका जिम्मेवार कौन होगा? सर सॉरी, मेरा कोई गलत इंटेंशन नहीं था, मैं तो यहाँ पे बस वीडियो बनाने आया था। हैं तू वीडियोस बनाता है? कितने सब्सक्राइबर है तेरे? अरे क्या सर 30 मिलियन होने ही वाले हैं, पर इतने महीने हो गए हो ही नहीं रहे 30 मिलियन। ये लोग सपोर्ट ही नहीं कर रहे मेरे को। हाँ भाई क्यों नहीं सपोर्ट कर रहे? अगर तुम इसको सपोर्ट करते तो ये उल्टी सीधी हरकतें ना करता ना। चलो जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और इसके 30 मिलियन कंप्लीट